आपको यकीन नहीं आएगा लेकिन ये सच है। इस वीडियो में मैंने वो सारे साउंड इफेक्ट दे दिए हैं जिनके आपको नाम भी नहीं पता। पहले वीडियो कंप्लीट देखो, उसको डाउनलोड करो और अपनी वीडियो में यूज करो। हाँ जी, अब वीडियो को लाइक एंड सेव करना तो बनता है।